आपका दोस्त एक नए ब्लोक्स लेकर आये हैं अपन यह देखो आज का सीन दिखाएंगे आपको पुस्पगिरी का सेकेंड वाला गेट है यह देखिये यह सामने जो दिख रहा है यह मंदिर है यह देखिये यह आचार रिस्री पुष्पधंत सागर जी महराज का बैनर लगा हुआ है यह देखिये गाड़ी खड़ी है सामने गेट के पास यह देखिये सामने इस पुर्टी से लगी हुआ है यह सेकंड वाली यह देखिये दुफ को यह हाती की दिख रही आपको कि यह देखिये यह दर साइड में हाथी का पुछला बना हुआ है यह देखिये आगे की तस्वर दिखाते हैं आपको यह देखिये दोस्तों हम नीचे द्रश्च दिखाते हैं यह देखिये जो सामने दिख रहा है गेट दिख रहा है के सामने वाले यह दोनों छोटे वाले मंदिर है कि यह दर जंगल टाइब है कि सामने मुर्की है अभी जाते हैं वहां पर देखते हैं यह देखिये एक ब्रिज टाइप बना हुआ है यह देखिये हमारे डोबी जे श्रीमान जे सो रहा है कि ली फ्रहasst जेरि के पटा रहा हुआ हम यह दोस्तों जाइए थे हाँ कि यह डिज के निचे ही पनी हुई है हुआ जाब है यह हलका सा थोड़ी से रोजनी पड़ रहे हैं पांच लगा होगा है ना थोड़ा सा चमक रहा होगा इस दर से देखिए दोस्कों देखिए सामने ब्रीज दिश्टा है ना आपको यह भी हमने देखा इसमें तो अंदर कब्रे भी बने हुए है इसमें अंदर से सटर लगी हुए है तो अंदर से कुछ दिया हुआ है सीडियों अगरे चड़ने के लिए लिए कर देखिए यह देखिए सामने एक और है आतिनात भगवान मंदिर अभी जाएंगे हम वहां पर दर्शन करवाते हैं आपको अब देखिए दोस्तों हम आगया है उपर वाली पहाड़ी पर यह सामने का मनुरम दिखा रहे हैं आपको दिरश्य कितना अपरी लग रहा है कि देखिए शामने कितना मनुरम लग रहा है कितना मनुरम देखिए रहा है कि देखिए हमारे दोस्त पर जाने को पास अंदर वाला देखिए अंशाल खाय बोलत रहा है यह देखिए सेखेंड वाली मुर्ति कि देख रहे हैं आपको शामने कि तो यह देखिए बीच में नल मिल गया तो अभी हमने यहां पर पानी वानी पिया है और पानी काफी स्वादिस्ट है हमने पिया था और आथ मुँभी दोया हुआ है यहां पर हमने यहां पर जगा जगा गार्डन बने हुए हैं यह काफी रोमांचक जगा है यह देखिए और यह रोड़ भी है इंदोर बोपाल रोड़ का बाइपास और लाइन वाला जो बना है यह देखिए यहां के खाथ बात यह है कि गार्डन बहुत रोमांचक है और मंदिर भी बहुत विशाल बने हुए है यह देखिए यह देखिए और यह देखिए सामने भारत मातागा यह देखिए यह हमारा दोस्तों हमारी छोटी सी ग्लीप से आपको अच्छी लगे है तो हमारे यूट्यब चैनल को सब्सक्राइब करो लाइब करो एंड कमेंट थैंक्य।